हर दिन तुम्हारे इंतजार में दरिया के किनारे जी तजी मर रहे हैं। जहली में लापता अफराद की तलाश तीसरे दिन भी जारी। वाज़ेह रहे कि सानिया मंगल की सुबह तब पेश आया जब छोटे छोटे मासूम बच्चों को अपनी प्यारी माओं ने स्कूल के लिए तैयार किया। वही इनके कंधों में इनकी ख्वाबों से भरा किताबों का बैग थमा दिया जाता है और कुछ वालिदैन अपने बच्चों को स्कूल छोड़ने की गर्ज से साथ निकल पड़ते हैं। दूसरी जानिब मजदूरी तबके से वाबस्ता लोग काम की गर्ज से घर से निकल पड़ते हैं और दरिया जहलिम को अबूर करने की गर्ज से कश्ती का सहारा लेते हैं। बड़े बड़े ख्वाब लिए बच्चे अपने घरों से निकल पड़ते हैं, लेकिन कोई नहीं जानता था कि शायद इनमें से कुछ लोगों का आज आखिरी दिन साबित होगा। अल्लाह का कहर उस वक्त उमड़ पड़ा जब दरिया के बीचों बीच कश्ती उलट जाती है और सब पानी में डूब जाते हैं। ये वो मंजर था जिसमें हर कोई बचाओ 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 की आवाजें लगा रहा था। ये मंजर दिल को छल्ली कर देने वाला था। ये वो मंजर था जिसमें हर कोई पानी की लहरों से लड़ रहा था। पानी की इन खतरनाक लहरों से लड़ते लड़ते कुछ छोटे बड़े जिंदगी की जंग हार गए। ये वो लम्हा था जिस लम्हे में एक माँ और उसके 2 बच्चों समेत 6 लोगों ने जान गंवा दी। ये वो कुदरत की मार का लम्हा था जिसमें एक ही घर से ताल्लुक रखने वाले 3 लोगों ने जान गंवा दी। शाहिदीन का कहना है कि एक वालिद पानी की लहरों से लड़ते लड़ते मुकाबला करते करते दरिया के किनारे पहुंचा। वहां पर अपना बेटा न पाया तो दोबारा दरिया में छलांग लगा दी। अपने बच्चे की दूरी बर्दाश्त न करते हुए उसकी खोज में लग गया तो अभी तक वो लापता बताया जा रहा है। अपने बच्चे की दूरी को बर्दाश्त न करते हुए दरिया में छलांग लगाकर अभी भी अपने बच्चे की तलाश में है और इस बाप बेटे का अभी तक कोई अता पता नहीं है। वादी कश्मीर के मायानाज और मशहूर मारूफ गोतेबाज अब्दुल सलाम की भी खदमत अंजाम दी जा रही है। लगातार अब्दुल सलाम पिछले 2 दिन से इस रेस्क्यू ऑपरेशन में अपना कलीदी रोल निभा रहे हैं। वही दूसरी जानिब SDRF NDRF की टीम्स भी मौके वारदात पर मौजूद हैं और पानी में लगातार कोशिशें जारी है। और आज तीसरे दिन भी एक माँ अपने बच्चे के इंतजार में रो रही थी। एक वालिद अपने बेटे की तलाश में रो रहा था। वही वादी कश्मीर के दूर दराज इलाकों से आए लोग दरिया जहलिम के किनारे उन सारे लापता लोगों का इंतजार कर रहे थे। वही वादी कश्मीर के मशहूर मारूफ उलमाए दीन भी मौके वारदात पर पहुंचे और अल्लाह सुब्हाना व तआला की बारगाह में दुआएं की और अल्लाह सुब्हाना व तआला से यही दुआ की कि जल्द अज जल्द ये 3 जो लापता लोग हैं इन्हें जल्द से जल्द बाजियाब कर लिया।